Once again, a very good morning to all of the guests and the dignitaries for the lighting of the lamp ceremony. May I have Dr. Jayantibai Gada of Penn, Mr. Akshay Gada of Penn, Mr. Tawal Gada, and Ashish Kumar Chauhan to come Nikesh, forward and Nikesh, light the lamp. Nikesh. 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 Thank you. Now may I request the dignitaries to come on the dais to ring the bell, please. निकेश क्या कर रहा है मोबाइल गार्डन में घूम रहे हैं We request to start the trailer, please. मुझे तो डॉक्टर साहब भीषण जैसे लगते हैं। Mr. Ashish Kumar Chauhan to present the memento to veteran actor Mr. Anupam Kher. मोबाइल ए मोबाइल जो तुम लोग करो हम लोग चले जाते हैं ऐसे Request Mr. and Mrs. Ajit Sambhi to be present also, please, on the dais. Arun, bola ki yaar, koi bithaye log ko zara. Nikhe side lao lage. Thank you.
Janti, may we request few words from your side, please? हेलो एवरीवन, पहली बार तो बहुत खुशी हो रही है, पहली बार ऐसा माहौल देखा और हमें इनवाइट किया गया। मुझे फिल्म के साथ जुड़ के भी खुशी हो रही है और यहाँ अजीत जी हमें इनवाइट किए और अनुपम जी ने हाँ बोली। हमारे प्रोड्यूसर डायरेक्टर नहीं आ पाए लेकिन अनुपम जी ने बोला एक मिनट में हाँ बोल के, वो कल जा रहे थे US रात को प्रीमियर ख़त्म करने के बाद, तो उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट मानी और डेट चेंज करके बोले कि नहीं सुबह ये इवेंट ख़त्म करके जाएंगे। और मुझे बहुत खुशी हो रही है, BSE में पहली बार मैं आया हूँ मेरे दोनों बच्चों को लेके और हम बहुत अच्छा काम करेंगे मीडिया में, मुझे उम्मीद है। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर। मे आई रिक्वेस्ट मिस्टर खेर फॉर फ्यू वर्ड्स प्लीज। Good morning, Mr. Chairman, friends working in this great organization. It was on 3rd of June 1981, I came to the city of Mumbai. I got down at the VT station with 37 rupees in my pocket. I had only dreams of making it big, dreams of doing something worthwhile. My father was a clerk in the forest department. He used to earn 90 per month, and we were a family of 14 people. Today, it's a triumphant day for me that a boy who came 37 years back here with 37 rupees is ringing the bell than this of this stock exchange. As an accidental prime minister, isse better aur kya ho sakta hai? I just want to say that all dreams do come true. You have to dream. All dreams come true. Thank you very much, Bombay Stock Exchange, for giving me this honor and this privilege. Our movie, The Accidental Prime Minister, is releasing today. May the stocks of Accidental Prime Minister be the highest ever in this building. Thank you very much, Bombay Stock. Thank you very much, Mr. Kher. Now I request to call upon Mr. Ajit Sanghvi to present the vote of thanks. Friends, good morning. I'm sure, friends, as many of us will know, that Bombay Stock Exchange and this building has been witness to the tenure and the economic growth of all the 15 prime ministers of this country. In fact, many of you may be surprised to know that when Congress was surprisingly elected in 2004 and dared to form the government with the support of the left parties, the market crashed that day 15%, deepest fall in 129 years then of the history. Two times the trading had to be halted, had to be stopped, because there were only sellers and there were no buyers. Then what happened, sir? Dr. Manmohan Singh was elected the Prime Minister. From 2004, when Dr. Manmohan Singh was elected the Prime Minister, for his 10 years tenure up to 2014, we had a record huge gains in the market. The BSE Sensex from 5,000 went to 24,000 in those 10 years. Sir, so Dr. Manmohan Singh, obviously everyone is very interested to know about the man, the Prime Minister, how the PMO functions, how the government functions. So we all are very eager.
eager and keenly looking forward to the movie this evening, sir. I thank Sri Anupam ji mainly for also coming and gracing the occasion, changing his travel schedule. And friends, I'm sure I'm voicing your sentiments when I say that he deserves an Oscar award for the performance. Anupam ji, all the best, sir. It's not only the appearance and the acting, but the voice, you know, how he has mimicked, I don't know whether the right word to say, of the SPM, I think is something unbelievable. Dr. Jayanti Bhai Gada of PEN for very graciously, kindly allowing us a screening of the movie today evening, the first day itself. And Ashish Chauhan, as you know, friends, he runs Bombay Stock Exchange, which has a huge market cap of 150 trillion Indian rupees and more than 2 trillion US dollars. I also thank all the staff of BSE, Brokers Forum, all the press and media, and I invite all of you to come for the movie in the evening. No cameras, no microphones, only popcorns. So thank you so much, friend. Thank you, sir. Thank you, sir. Very much. May I request the students from the US University to come and have a group photo, Mr. Kher, please. Where is bite happening? Arun? Thank you very much. Thank you very much, everybody, for your time. Please join for refreshments. Thank you. धवल अक्षय शो था, फ्रेश शो. लोगों ने बहुत ही तारीफें की और बहुत ही लोगों को फिल्म पसंद आई. क्या कुछ कहना चाहते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल? पहली बात तो मैं भगवान का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि 35 साल और 515 फिल्मों के बाद भी एक स्वाभाविक सी एक्साइटमेंट है. और हमने अभी तक जितने भी शोज़ किए हैं, कल गाड़ा जी का प्रीमियर था फिल्म का, एक्सीडेंट प्राइम मिनिस्टर का, बहुत अच्छा रिस्पांस आया है. सबसे अच्छा रिस्पांस मेरी माँ ने दिया है. उनसे मैंने पूछा कि 100 में से कितने पर मार्क्स दोगी मम्मी, तो उन्होंने कहा 100 में से 100. तो ये मेरे लिए सबसे बड़ी उपलब्धि है. आज फिल्म रिलीज़ हुई है. पहली बात तो ये हिंदुस्तानी फिल्मों के इतिहास में ये एक स्वर्ण अक्षरों में इस बात को लिखा जाएगा कि पोलिटिकल बैकग्राउंड पर सबके नाम लेकर ये फिल्म बनाने का मादा जो है, जो हमारे प्रोड्यूसर सुनील बोरा, विजय गुट्टे साहब ने दिखाया है और एक्टर्स ने दिखाया है, उन सब की तरफ से मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ. और लोगों से अपील करना चाहता हूँ कि इस फिल्म को देखें, इस फिल्म को फिल्म के नज़रिए से देखें. एंड गाड़ा साहब ने बताया मुझे अभी कि सब जगह रिपोर्ट्स भी अच्छी आ रही हैं. जो ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में इस फिल्म की स्टॉक की बात करना बहुत ज़रूरी है. तो बताइए आप. हमें बहुत खुशी है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने हमें इनवाइट किया इस फिल्म के मुहूर्त के लिए, हमें परमिशन दी. और ये फिल्म जो बनाई विजय गुट्टे और सुनील बोरा ने और हमें रिलीज़ करने के लिए दी, और अनुपम जी मान गए ये मुहूर्त करने के लिए, हमें बहुत खुशी है. और ये पहली फिल्म है जिसके कल प्रीव्यू 17 हुए. आज तक ऐसी कभी फिल्म आती नहीं है, एक या दो प्रीव्यू होते हैं. इसके कल 17 प्रीव्यूज़ थे और बहुत अप्रिसिएशन मिला. और अभी सुबह हम देख रहे हैं बॉक्स ऑफिस, इसकी हर टिकट एकदम फास्ट सेल हो रही है. मुझे लगता है शाम तक बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा. और जयंती भाई ने मुझे ये भी बताया कि जो सबसे महंगी टिकटें हैं वो सबसे पहले बिक रही हैं. 2019 की फर्स्ट मूवी है, ईयर की स्टार्टिंग में ही ये मूवी है. सर, किस तरह से एक्साइटमेंट रहेगा लोगों से जुड़ के कि नहीं, आई थिंक यू सी
ट्रेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से या मेरे गेटअप के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूर उत्सुकता बढ़ती है, लेकिन एट द एंड ऑफ इट इट इज़ द फिल्म विच स्पीक्स। तो आई थिंक इसका फैसला आज जनता करेगी, मगर हमने अपनी बड़ी सिंसियरिटी से बिना पॉलिटिकल एजेंडा जिस तरह की आमतौर पर बताया जाता है या कोई कंट्रोवर्सी की, हमने एक फिल्म पेश की है। ये फिल्म जैसे अक्षय खन्ना ने बड़ी अच्छी बात कही कि एक फिल्म एक डिबेट है, नॉट नेसेसरली एक कंट्रोवर्सी है। एंड मैंने अपनी 35 साल के करियर में किसी भी फिल्म पर इससे ज़्यादा मेहनत नहीं की है। मैंने 8 महीने इस पर मेहनत की और 3 महीने इसकी आवाज़ पर, इनकी आवाज़ पर मैंने काम किया। एंड आई एम वेरी हैप्पी एंड वेरी प्राउड दैट आज हमें बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने पहली फिल्म साल की पहली फिल्म में के प्रीमियर की तरह से यहाँ इनवाइट किया। बार हो रहा है और ये पहली बार बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में भी पहली बार हो रहा है किसी फिल्म का मुहूर्त हो रहा है। यानी बटरफ्लाइज इन स्टमक इंडियन फिल्में एंड इंडियन टेलीविजन शो जो है कि बातें हो रही है कि पाकिस्तान में नहीं रिलीज होने देंगे। एज एन एक्टर, एज एन इंडियन, आई थिंक आई एम हैप्पी टू बी सेलिब्रेटिंग द फिल्म टुडे। अभी पूरे वर्ल्ड में रिलीज हो रही है और मुझे लगता है कि पूरे वर्ल्ड में रिलीज होने के बाद पाकिस्तान भी मान जाएगा ये फिल्म रिलीज करने के लिए। और मुझे लगता है कि इंडिया के सब यंगस्टरों को देखनी चाहिए, जैसे ये मेरा छोटा बेटा और ये बेटा है, इन लोगों को पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं, ना समझ है, लेकिन इन्होंने दोनों ने फिल्म देख के इनको पूरा इंडिया का स्ट्रक्चर समझ आ रहा है कि पॉलिटिकल स्ट्रक्चर क्या होता है। सर, आप भी मानते हैं सर पाकिस्तान में रिलीज की जानी चाहिए? आई थिंक हर जगह रिलीज होनी चाहिए, वर्ल्ड में सब जगह रिलीज हो रही है, हर जगह रिलीज होनी चाहिए। बट अपने हर देश के अपने अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन है, अपना अपना एक समझ है, उनको अगर ऐसे नहीं लगता कि नहीं होनी चाहिए। बट आई थिंक पूरे गाड़ा जी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ये फिल्म रिलीज़ हो। हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट है, एक किताब पर आधारित है, लेकिन एक इकोनॉमिस्ट प्राइम मिनिस्टर मोदी वॉज द फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ द फिल्म। बट एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि बड़ौदा के एक नोट कलेक्टर, करेंसी कलेक्टर ने कल मुझे एक रुपये का फोटोग्राफ भेजा है। उस एक रुपये के फोटोग्राफ पर या उस एक रुपये के नोट पर डॉक्टर मनमोहन सिंह के सिग्नेचर हैं एज फाइनेंस सेक्रेटरी, बट व्हाट इज़ शॉकिंग कि उस पर जो नंबर है वो मेरा डेट ऑफ बर्थ है। 070355 इज़ द नंबर ऑन दैट। अनुपम जी, ये नोट दिखानी चाहिए। मैं भेजना है उन्होंने, मुझे उन्होंने सिर्फ फोटो भेजा। आपको फोटो दिखानी चाहिए। ये देखिए, इट्स अनरियल दैट दिस हैज हैपेंड। ये देखिए, ज़ूम करना जरा। ये नोट है, ये मनमोहन सिंह जी सिग्नेचर है, ये नंबर है 070355, ये मेरा डेट ऑफ बर्थ है। डेट ऑफ बर्थ जब पैदा हुआ पूरे, तो मतलब मेरा इतिहास मनमोहन सिंह जी के साथ तो आज से बहुत साल पहले 1991 में जुड़ गया था। तो थैंक यू वेरी मच, एंड आपके जरिए आप प्रेस इज आल्सो हेल्पिंग टेकिंग दिस फिल्म टू द वर्ल्ड, एंड वी आर वेरी हैप्पी एंड वेरी एक्साइटेड फॉर दिस फिल्म टू बी शोन ऑल ओवर द वर्ल्ड। वो जब देखेंगे तो ज़रूर कॉम्प्लीमेंट देंगे। अगर पूरी दुनिया कह रही है और मेरी माँ भी कह रही है, तो इसका मतलब आई एम श्योर ही विल समवेयर वांट टू सी द फिल्म। आई थिंक किसी भी बायोपिक एक्टर को हमेशा लगता है कि उनका जो मेन जिनके ऊपर उन्होंने रोल किया है उसकी तरफ से उनको कमेंट मिले, और मुझे पूरी उम्मीद है कि एटलीस्ट उनकी फैमिली तो ज़रूर जाएगी फिल्म देखने। और अगर मैं चाहूँगा कि आज के दिन, आज हमारी फिल्म रिलीज़ है, मैं डॉक्टर मनमोहन सिंह जी से प्रार्थना करूँगा कि हमारी फिल्म देखें, उनके किरदार को मैंने किस सिंसेरिटी से और ऑनेस्टी से निभाया है वो देखें, तो मुझे ही नहीं बल्कि लोगों को भी अच्छा लगेगा। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू।